नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अरुण और बहुत बहुत स्वागत है आपका टेक्निकल ज्ञान के इस स्पेशल वीडियो में। दोस्तों, ये वीडियो स्पेशल इसलिए है क्योंकि आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं हमारे पहले रिव्यू यूनिट के। जी हाँ दोस्तों, हमें एक प्रोडक्ट भेजा है फिलिप्स ने, जो कि आप ये देख सकते हैं। फिलिप्स ने हमें ट्रिमिंग मशीन भेजी है जिसकी हम आज अनबॉक्सिंग करेंगे और साथ में मैं इसका पूरा ओवरव्यू आपको बताऊंगा और कैसा ये स्मूथली है, किस तरीके से वर्क करता है, इस पे आपको अंदर क्या क्या कंटेंट देखने को मिलते हैं, सब कुछ मैं आज आपको इस वीडियो में इस फिलिप्स ट्रिमर के बारे में बताने वाला हूं। तो चलिए बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये हमारे पास फिलिप्स की ट्रिमिंग मशीन, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है 30 मिनट का मतलब बैकअप देगा 8 घंटे की चार्जिंग के बाद, और यहाँ पे लिखा हुआ है यूएसबी चार्जिंग सपोर्टेबल, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो मतलब ये यूएसबी केबल से आप इसको चार्ज कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ पे देखने को मिलती है, मतलब आप कहीं भी अगर ले जा रहे हैं तो अपने मोबाइल से इसको चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे आप राइट हैंड साइड में देखेंगे तो यहाँ पे कुछ इसकी ब्रांडिंग वगैरह और कुछ इसके बारे में लिखा हुआ है, इसके अंदर क्या कैसा है। तो ये फोकस हो गया और आप यहाँ देख सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पे आप इसका मैक्सिमम रिटेल प्राइस देख सकते हैं 895 रुपये है। तो दोस्तों, आप अगर इसको फ्लिपकार्ट से लेते हैं, जिसका मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो ये आपको मिल जाएगा 799 रुपये का, और इंक्लूड ऑफ ऑल टैक्सेस है ना दोस्तों। और यहाँ पे आप इस साइड देख सकते हैं, यहाँ पे मशीन बनी हुई है और बस यही है डब्बे, और यहाँ पे कुछ और दिखाया गया है, पिक वगैरह हैं। और दोस्तों, अब मैं इसको जल्दी से ओपन कर लेता हूं, और मेरी तरह आप भी एक्साइटेड हो रहे होंगे इसके अंदर क्या क्या मिलता है। तो इसको मैंने ओपन कर लिया है। और दोस्तों, अब आपको यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मतलब फिलिप्स ने इसको जमा के रखा है। अब मैं देख लेता हूँ इसके अंदर क्या क्या देखने को मिलता है। तो जल्दी से सब कुछ मैं निकाल लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे यूएसबी केबल और कुछ है क्या? हाँ, शायद इसके अंदर और कुछ भी है। अच्छा, यहाँ पे ये अपन को मिलता है वारंटी कार्ड और बिल और कुछ, और यहाँ पे ये है यूज़र गाइड। तो दोस्तों, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। तो सबसे पहले मैं अभी यूज़र गाइड, ये है दोस्तों यूज़र गाइड, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह दिए हैं कैसे क्या करना है, आप इसको आराम से पढ़ लीजिएगा, है ना। और यहाँ पे अपन को ये मिल जाता है बिल, और ये मिलता है यहाँ पे वारंटी कार्ड। अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप डायरेक्ट सर्विस सेंटर से कांटेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सबसे मेन चीज़ जो है वो है इसके अंदर, यहाँ पे काफ़ी अच्छे से मतलब फिलिप्स ने इसको जमा के रखा हुआ है। तो इसको मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे अब निकाल के आपको दिखा देता हूँ दोस्तों क्या है। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी अच्छा एकदम फ्लैगशिप मतलब इसका मॉडल बना हुआ है, और काफ़ी छोटा सा, हाथ पे काफ़ी अच्छे से फिट बैठता है और काफ़ी अच्छा सा है दोस्तों। अब मैं इसके बारे में आपको सबसे पहले बताऊं तो यहाँ पे आप राइट हैंड साइड में देख सकते हैं फिलिप्स की ब्रांडिंग लिखी हुई है, ये यहाँ पे। और यहाँ पे आपको एकदम सेंटर में मिल जाती है इसकी बटन, जिससे आप इसको ऑन और ऑफ कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों बटन, और यहाँ पे लगी है ब्लेड, जो ऐसा कि हर मतलब मशीन में लगी रहती है, ट्रिमिंग मशीन में। नीचे साइड आप दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे यूएसबी केबल से आप इसको चार्ज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे हमें कोई अडेप्टर नहीं मिला है, तो यहाँ पे हमें अपने ही अडेप्टर से इसको चार्ज करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे इसका मॉडल नंबर वगैरह लिखा हुआ है BT1210, और यहाँ पे फिलिप्स की ब्रांडिंग है। यहाँ पे लिखा हुआ है, ये वाटर प्रूफ नहीं है, यहाँ पे सिंबल बना हुआ है। और दोस्तों बस यही है इस पे कुछ अच्छा सा। अब मैं इसको आपको आगे की चीज़ें बताता हूँ। तो इस डब्बे को अपन रख देते हैं साइड में, इसको भी रख देते हैं साइड में। तो दोस्तों, इसके अंदर की कंटेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे हमें यहाँ पे 2 सेटिंग के लिए यहाँ पे मिल जाती हैं, कि मतलब आप अगर जो भी आपकी सेविंग है उसको छोटी बड़ी रखना चाहते हैं तो यहाँ पे 2 टाइप से सेटिंग मिल जाती हैं, जो कि प्लेट्स हैं। एक है 5 mm की, और ये है शायद 1 mm की। स्पेस कहीं लिखा तो नहीं है, मगर यहाँ पे हमें 2 ही देखने को मिलती हैं दोस्तों। और साथ में एक छोटा सा ब्रश मिलता है, यानी कि आप इसको साफ कर सकते हैं अगर चाहें तो। और दोस्तों, यहाँ पे हमें ये मिलता है यूएसबी केबल, लेकिन दोस्तों एडाप्टर यहाँ पे नहीं दिया गया है, जो कि बहुत ही गलत बात है। मतलब सस्ते में हमें निपटा रहा है फिलिप्स, तो ठीक है, मगर 800 रुपये में और क्या चाहिए, 799 रुपीज़ में और क्या चाहिए दोस्तों, सब कुछ अच्छा है इस पर। तो ये सब ठीक है। और दोस्तों, आप चाहें तो इसको यहाँ पे सेट कर सकते हैं, कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसको ऐसे लगा के आप इसको ऐसे सेट कर सकते हैं, और ये चाहें तो आप छोटी बड़ी इस पर
सेविंग को सेट कर सकते हैं। ठीक है ना दोस्तों, तो इसको मैं वापस निकाल देता हूँ। काफ़ी फ्लैगशिप मोड है और काफ़ी अच्छा है। अब यहाँ से आप इसको चार्ज कर सकते हैं यहाँ से कनेक्ट करके। मगर दोस्तों यहाँ पे आपको USB Type-B मिल रहा है, तो यहाँ पे आप इसको OTG से कनेक्ट कर सकते हैं और आप अपने एडाप्टर से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। एडाप्टर आपको दिया नहीं गया है दोस्तों। आप चाहें तो इसको भी यहाँ से निकाल के इसको अंदर से साफ़ कर सकते हैं। देख सकते हैं आप इसकी जो ब्लेड है उसको निकाल के इसको साफ़ कर सकते हैं, जो कि अपन को यहाँ पे एक छोटा सा ब्रश दिया गया है उससे। और दोस्तों यहाँ पे ये जो ब्लेड है ये काफ़ी अच्छी स्टेनलेस स्टील से बनी हुई है और काफ़ी शार्प देखने को मिल रही है। मतलब काफ़ी अच्छा ये इसका परफॉर्मेंस होगा ऐसा मेरे को लगता है। तो आप चाहें तो दोस्तों मैंने फ्लिपकार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहें तो इसको वहीं से बुक कर सकते हैं और आप भी ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और दोस्तों इस पर मैं इसकी अच्छाइयों की पहले बात करूँ तो ये काफ़ी अच्छा है। और दोस्तों इस पे मैं आपको इसकी सारी बातें तो अच्छा ही बता ही चुका हूँ, लेकिन दोस्तों इसकी थोड़ी सी मैं बुराई की बात करूँ तो इस पे देखिए 8 घंटे का आप इसको चार्ज करेंगे तब जाके 30 मिनट का बैकअप देगा, जो कि बहुत कम है। मतलब बहुत ही गलत बात है। और यहाँ पे ये USB केबल जो दी गई है वो बहुत ही छोटी है दोस्तों, तो ये भी बहुत गलत है। और दोस्तों तीसरी बात बताऊं तो इसके साथ एडाप्टर नहीं दिया गया है। ये 3 चीज़ मेरे को बहुत ही इस पर बेकार लगी। और जो अच्छा है वो तो आपको बता ही दिया मैंने कि काफ़ी अच्छा लुक है इसका, काफ़ी छोटा सा है, कहीं भी आप इसको ले जा सकते हैं, कहीं भी इसको चार्ज में लगा सकते हैं। अगर आपके पास मोबाइल है तो उस मोबाइल से भी इसको चार्ज कर सकते हैं OTG के द्वारा। तो बस दोस्तों यही है इसके अंदर कॉन्टेंट्स। यहाँ पे आपको 2 साल की वारंटी मिल जाती है, 2 ईयर की यहाँ पे लिखा हुआ है, 2 ईयर की वारंटी भी है इसके साथ। तो अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप इसको सुधरवा भी सकते हैं 2 साल के अंदर। बस दोस्तों इतनी चीज़ें हैं इसके अंदर। तो दोस्तों ये था फिलिप्स का BT1210 ट्रिमर। आप मेरे को कमेंट करके ये बताइए आपको इस ट्रिमर में क्या अच्छा लगा, कुछ अच्छा लगा या नहीं लगा। और दोस्तों अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो मैंने फ्लिपकार्ट की लिंक आपको इस पे डिस्क्रिप्शन में दे दी, आप चाहें तो इसको वहीं से परचेस कर सकते हैं। बजट रेंज में दोस्तों अच्छा है और काफ़ी अच्छी ब्लेड वगैरह सब कुछ दी हुई। तो दोस्तों आप मेरे को बस इतना कमेंट करके बताइए कि अच्छा लगा या नहीं लगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक तो बनता है, लाइक की काली बटन को नीली करके ही जाइएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और शेयर कर दीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी इस ट्रिमर के बारे में थोड़ा कुछ भी जो भी मैंने बताया वो जान सकें। और दोस्तों अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइए। जी हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है, ताकि मैं जब भी नेक्स्ट वीडियो बनाऊं तो वो आप तक पहुंच जाए सबसे पहले। दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।